हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल श्वेता स्वीट होम। आज मैं आपको अपनी रेसिपी चॉकलेट केक बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही टेस्टी होता है एंड यू विल डेफिनेटली लाइक इट। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये मैंने लिया है 300 ग्राम मैदा फ्लावर, 300 ग्राम शुगर चीनी ले लिया है। ये मैंने दही लिया है 200 ग्राम। ये है ऑयल 50 ml। ये है कोको पाउडर 75 ग्राम्स। और ये है मेरा मीठा सोडा, खाने वाला सोडा। ये वनीला एसेंस। और ये मैंने ले लिया है विकफील्ड का बेकिंग पाउडर। हम बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने ले लिया है दही। अब मैं इसमें अपना मीठा सोडा डालूंगी जो है ½ टीस्पून मैं लूँगी और इसे 5 मिनट तक रख देना है। घोल बनाकर मिक्स कर लेना है। तब तक हम बाकी का प्रिपरेशन करेंगे। एक मैंने बड़ा सा बर्तन ले लिया है, बाउल ले लिया है। अब उसमें मैं अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करूँगी, बाकी सभी इंग्रेडिएंट्स को। ये मैंने फ्लावर ले लिया है। ये मैंने पिसी हुई चीनी ले ली है, पाउडर शुगर। ये हमारा कोको पाउडर। बेकिंग पाउडर ऐड करूँगी 1 टीस्पून। अब हमारे दही को 5 मिनट्स पूरे हो चुके हैं। अब मैं इसमें अपने दही को ऐड करूँगी। अब हमें इसे मिक्स कर लेना है विद दही। हमें अपने बैटर को 5 मिनट्स तक मिक्स करते रहना पड़ेगा ताकि इसमें लम्स फॉर्म ना हो। अब मैं इसमें ऑयल मिक्स करूँगी। और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। केक मोल्ड ले लिया है मैंने, जिसमें ऑयल लगा चुकी हूँ मैं ऑलरेडी। अब मैं इसमें थोड़ा सा फ्लावर डस्ट करूँगी ताकि हमारा केक चिपके नहीं। मैंने इसे लो रैक पर 40 मिनट्स के लिए टाइम सेट कर दूँगी। केक को निकाल लेते हैं। ऐसे नाइफ से चेक कर लूँगी। अगर ये क्लीन निकल जाता है तो ये कुक हो चुका है। देखिए, अब इसे ठंडा होने के बाद हमें डीमोल्ड करना है। तो ये हमारा चॉकलेट केक बनकर तैयार है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया देन प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।